उसने मेरे साथ किया है, अब उसका हिसाब पूरा हिंदुस्तान देगा। You think you're real heroes? फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ 11 अप्रैल को ईद के दिन रिलीज हुई और तब हमें पता चला कि थिएटर्स का इस्तेमाल सोने के लिए भी हो सकता है। सच में वासु भगनानी का तो मोय मोय हो गया। खैर, अगर बात करें फिल्म के कलेक्शन की तो पहले दिन इसने 15 करोड़ की ओपनिंग ली और दूसरे दिन इसने 7 करोड़ का बिजनेस किया, यानी टोटल 2 दिनों का बिजनेस है 22 करोड़। वहीं वर्ल्ड वाइड इस फिल्म ने पहले दिन 36 करोड़ की कमाई की, जो दूसरे दिन जाकर 40 करोड़ तक पहुंची। वैसे वासु जी ने कहा था कि ये फिल्म 1100 करोड़ आराम से कमाएगी, यानी इनडायरेक्टली वे जवान का रिकॉर्ड ब्रेक करने की बात कर रहे थे। पर जवान ने तो पहले दिन 75 करोड़ का कलेक्शन किया था, यानी बड़े मियाँ से 5 गुना ज्यादा। अरे इतना ही क्यों, ऋतिक रोशन की फाइटर ने भी पहले दिन 24 करोड़ का बिजनेस किया था। अब ये सब सुनकर तो दुख होता है, पर जब हम अक्षय की लास्ट फिल्म मिशन रानीगंज देखते हैं और टाइगर श्रॉफ की गणपत, जिन्होंने ओपनिंग पर सिर्फ 2 से 3 करोड़ का बिजनेस किया था और कब थिएटर से गायब हुई पता भी नहीं चला, तो इनके कंपैरिजन में बड़े मियाँ का हाल देखकर थोड़ा सुकून मिला। वैसे बड़े मियाँ छोटे मियाँ की स्टोरी लाइन तो बी फॉर बेसिक थी, पर अगर आप बड़े मियाँ छोटे मियाँ के साथ जवान, फाइटर, गणपत जैसी फिल्में देखोगे तो आपको कुछ कॉमन पॉइंट्स नजर जरूर आएंगे, और वह है हीरो का मसीहा बनना तो कभी देशभक्ति दिखाना। जवान में भी शाहरुख का कैरेक्टर आजाद राठौर क्या कर रहा था? वह एक पुलिस ऑफिसर था और देश में चल रहे करप्शन को खत्म करना चाहता था, सिस्टम को तोड़ना चाहता था, देश के लोगों का वो मसीहा बन था। फिल्म गणपत में अगर आप देखोगे तो डिस्टिपियन वर्ल्ड को मारो गोली, पर उसमें गरीब और अमीर ऐसे 2 गुप्त दिखाए गए थे, और वो दीवार तोड़ने का काम कौन करने वाला था? गणपत, जो था गरीबों का रॉबिनहुड। उसी तरह बड़े मियाँ छोटे मियाँ को देखोगे तो एक नहीं 2 मसीहे इसमें शामिल थे, जिनका काम और नाम देश को बचाना, और इस बात से अच्छे से उन्होंने अंडरलाइन भी किया है कि इस पूरी दुनिया में सिर्फ यही 2 लोग हैं जो देश को बचा सकते हैं, फिर चाहे वो ऑन ड्यूटी हो या फिर सस्पेंडेड, ये नहीं तो कुछ नहीं। तो सभी फिल्मों की स्टोरीज वैसे तो बेसिक की है, गुड वर्सेस इविल। ऋतिक रोशन की फाइटर देख लो तो यहाँ पर तो डायरेक्टली 2 देशों के बीच, यानी इंडिया वर्सेस पाकिस्तान की जो एक हॉट टॉपिक रहा है हमेशा के लिए, उसमें भी देशभक्ति, देश पर बना खतरा, दुश्मनों का खात्मा, यही सब था। बस हवा में जाकर एक्शन किया। इसमें तो पठान को भी शामिल कर सकते हो। वैसे स्टोरी तो बेसिक थी, बस एक मिशन था जिसे पठान पॉसिबल कर देता है। वैसे मिशन और पॉसिबल से याद आया, मिशन इम्पॉसिबल जैसी टॉम क्रूज की हॉलीवुड सीरीज अगर देखोगे तो उसमें भी मिशन, मसीहा और कंट्री, यही 3 कॉमन फैक्टर्स थे। पर इन फिल्मों की जो स्टोरी लाइंस होती हैं या फिर इनकी स्टोरी प्रेजेंटेशंस, नरेशंस, स्ट्रॉन्ग स्क्रीन प्लेज ने भी इन फिल्मों को बी फॉर बोरिंग होने नहीं दिया, और कहीं ना कहीं यहीं पर बड़े मियाँ छोटे मियाँ मार खा गई, जिसका जो प्रेजेंटेशन था वो बहुत ही चाइल्डिश था। और ये तो प्रेजेंटेशन होता है, इंगेजिंग स्टोरी लाइन होती है, ऑडियंस पहले उसी पर ध्यान देती है, फिर आप मूवी में कितना भी एक्शन कर लो। अब अक्षय खतरों के खिलाड़ी हैं और टाइगर श्रॉफ भी, बड़े मियाँ छोटे मियाँ में एक्शन की कोई कमी नहीं है। उसे तो मिशन इम्पॉसिबल का टॉम क्रूज भी देखता रह जाएगा। पर अगेन जब बात आती है स्टोरी लाइन की तो ऑडियंस को बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता। बड़े मियाँ में बाइक सीक्वेंसेस थे, चेज सीक्वेंसेस थे, हेलीकॉप्टर से जंप मारना था जो आसान नहीं है। उसके लिए टाइगर और अक्षय को 100/200 मार्कर्स देने चाहिए। और टाइगर श्रॉफ को हमने वॉर में ऋतिक रोशन के साथ एक्शन करते हुए देखा, उस पर कंपैरिजन किया जाए तो फिल्म में काफी अच्छा एक्शन हुआ है। और कहीं ना कहीं लोगों ने मिशन इम्पॉसिबल और कई सारे हॉलीवुड एक्शन फिल्मों को लेवल मैच करने की पूरी कोशिश की है, पर उसमें वे जो फ्रेशनर्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि कई सारी फिल्मों से इन्होंने इंस्पिरेशन ली है। फिर चाहे मिशन इम्पॉसिबल हो या फास्ट एंड फ्यूरियस, कई जगहों पर ऐसा लगा कि फास्ट एंड फ्यूरियस की तरह बैक टू बैक फाइट सीक्वेंसेस हमें दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सांस लेने का भी मौका नहीं मिला। वैसे बड़े मियाँ के केस में हमें दिखाई दिया, पर कॉपी कहो या फिर इंस्पिरेशन, ये छुपती नहीं। पर जब आप कॉपी करो या इंस्पिरेशन लो, वह भी ऐसे लो कि देखने वाले को समझ ना आए, और समझ आए भी तो वो भी इस तरीके से आए कि इग्नोर हो जाए। इतना फिल्म में पोटेंशियल होना ही चाहिए। मिशन इम्पॉसिबल जैसी फिल्मों में तो विलन ही कहानी का ड्राइव करता है, पर बड़े मियाँ छोटे मियाँ के केस में अगर पृथ्वीराज सुकुमारन जो विलन बने हैं, उनके पोटेंशियल को इतना इस्तेमाल नहीं किया गया, जबकि पृथ्वीराज विलन प्ले करने में ज्यादा अच्छे लगते हैं। रही बात फास्ट एंड फ्यूरियस के हॉब्स एंड शो की तरह केमिस्ट्री बनाने की, तो अक्षय और टाइगर ने
पूरी तरीके से कोशिश की है कि कोई मौका ना छूटे और उनकी जो केमिस्ट्री है वो ब्यूटीफुल तरीके से स्क्रीन पर नजर आए। तो लेवल मैच करने की तो पूरी कोशिश की है, पर आप जाकर अब बताइए कि आप को मूवी किस तरीके की लगी और लेवल मैच हो रहा है या नहीं, और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। टिल देन कीप वॉचिंग बॉलीग्राज स्टूडियोज।